So good morning everyone, and I'm all set to leave for Kathmandu again. And there is a place called Patan. Patan is an ancient city, I mean it's the oldest city of Nepal. So wahan jana hai, wahan to aur bhi zyada temples hai, so I'll go there. And yes, I'm all set, luggage sab packed ho chuka hai. And niche milte. So I've packed everything. अभी बस ये कवर लगाना है इसको. चलो बाय, थैंक यू. सो यस, आई एम ऑल सेट टू लीव टू काठमांडू. आई हैव टू फिल माय टैंक बिकॉज पेट्रोल बहुत कम है अभी. एंड पोखरा वॉज अ अमेजिंग प्लेस. यहाँ पे जितना भी मेजर लोकेशंस है सब घूम लिया मैं. इट्स जस्ट 5:30 एंड यहाँ सनराइज हो गया है. सन बहुत ऊपर आ गया है. पेट्रोल फुल. इंडियन करेंसी लेगा ना? इंडियन करेंसी ले. इंडिया इंडिया करेंसी गांधी जी. हाँ वो मैं करता हूँ फुल कर दे. तो 101 रुपये लीटर है क्या? कितना हो गया? 700.95 डिवाइड बाय 1.6 463 रुपीज़. I'm feeling very very sleepy now. Luckily एक पेड़ मिल गया है. I'll sleep here for some time. So yesterday I didn't sleep whole night because a few days ago what happened that जितना भी ये डेटा है, मतलब जितना भी ये इसे ब्लॉक कर रहा हूँ, ये डेटा करप्ट हो गया. तो मुझे कोई रिस्क नहीं लेना था, so I was just going through all the footages कि सब बराबर है कि नहीं. सो एक करते करते सुबह 4 बज गया एंड आई हैड टू लीव एट अराउंड 5. सो कुछ नहीं हुआ. आई एम वेरी स्लीपी राइट नाउ. आई मीन बाइक चला रहा हूँ तो आई कैन फील दैट गिरीनेस. नींद आ रहा है. सो आई जस्ट स्टॉप नियर बाय. यहाँ थोड़ा एक घंटा सोऊंगा मैं. सो आई ट्राई टू स्लीप बट वहाँ पब्लिक जमा होगी और वहाँ ऐसा देख रही थी क्या बोलूँ. एनीवेज आई लीव फ्रॉम हियर. नींद तो आने वाला है नहीं बिकॉज गाड़ी की आवाज़ बहुत आ रही है और पब्लिक बेकार मेरे को देख रही है. मतलब मेरे को शर्म आ गया ऐसा. आई लीव फ्रॉम योर. सो ऑन द वे इफ आई गेट अ बेटर प्लेस आई स्लीप ओवर देयर. सो ओवर देयर देयर इज अ कंस्ट्रक्शन वर्क गोइंग ऑन. सो दे हैव क्लोज द रोड फॉर 1 आवर. So what they're doing is, एक एक घंटे पर they are opening the road so that they can manage the things. The problem is, एक घंटा मैं करूँ क्या? And it's too hot over here. So actually ये construction work नहीं है, ये एक landslide है. So they have cleared the landslide and finally after 1 hour rasta khol diya. Aa raste ke beech mein aa raha hai. Good morning everyone, and I'm back to Kathmandu. The reason being back to Kathmandu is बहुत से जगह थे जो काठमांडू में देखने रह गए थे. So like Kopan Monastery, Patan, बहुत जगह ऐसा. So I have this, किधर गया?
Yeah, I have this big list which I have to where I have to go. So today we are going to Swayambhuna temple. I have been to this temple before, but उस दिन बारिश हो गई, so मैं shoot नहीं कर पाया. So I'll go to this place, shoot. वहाँ से we'll go to Dakshin Kali, and after that I'll go to airport. And right now I'm at Thamel. Actually गलती हो गया. Last time when I came, मुझे airport के सामने रुकना नहीं चाहिए था, मुझे Thamel में आना चाहिए था. Thamel is a place जो backpackers का पूरा heaven है. मतलब यहाँ पर कैसे कि you'll get hotels for cheap, hotels नहीं rooms for cheap. This is my room. I'll show you. As usual, मेरा रूम है इसलिए कंडीशन खराब है. So this is my room. I got this room for 500 per night. मतलब I'm staying here for 3 days. मतलब 1500 rupees का room हो गया, which is fine. Thamel में ऐसा है कि यहाँ कुकरी factory है. Factory मतलब जिसकी factory उसी का shop है. So वहाँ से I'll buy original cookery. If anyone tries to call you over here, remember one thing, they're trying to sell you something. Sell matlab, I cannot say that in YouTube, because YouTube ka wo policy vilisi ka scene hai. Yahan pe, if you're traveling solo, I mean not with your girlfriend or with your family, so this is the right place for you, because yahan pe you'll get room for very very cheap. I've seen Royal Enfield over here, but Royal Enfield ka Thunderbird model ek bhi nahi dekha hu main. क्लासिक 350 तो बहुत है यहाँ पर, हिमालयन भी है थोड़े बहुत हैं, एंड डेजर्ट स्टॉर्म बहुत कम देखा यहाँ पर, बट थंडरबर्ड एक भी देखा नहीं हो, एक भी नहीं. मे बी बिकॉज यहाँ बजाज का मार्केट बहुत स्ट्रांग है एंड पीपल यूज एवेंजर ओवर हियर, सो थंडरबर्ड का जो फील है वो एवेंजर से मिल जाता होगा. स्वयंभुना टेम्पल, और यहाँ पे इट इज कॉल्ड मंकी टेम्पल. Because you can see a lot of monkeys over here, and I have to climb this steps over here. This which is around 600 and something steps. उसके बाद जो main temple है वो आएगा. So I'll go there. This is the big bell they call. I'll shoot this also, but baad mein once I go over there. This is Swayambhu temple. The last time I came, itni public nahi thi, but aaj bahut public hai. एक और इंटरेस्टिंग चीज़ जो मैं दिखाना चाहूँगा, एंड दैट इज दिस. दिस इज बुद्धा. इसका नाम क्लियर नहीं है. दिस इज मेड इन 7th century आउट ऑफ अ ह्यूज सिंगल स्टोन. सो लास्ट टाइम मैंने केम, मैंने एक चीज शूट किया था. आई मीन आई एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ ऑल द सर्कल्स, तो वो क्लिप अभी देख लेना. व्हेन वी हियर अबाउट द नेम बुद्धा, हमारे दिमाग में एक ही चीज़ आता है, दैट इज गौतम बुद्ध. बट गौतम बुद्धा एक नाम नहीं है. गौतम इज अ नेम, दैट इज सिद्धार्थ जो भगवान थे उनका नाम गौतम भी था. और बुद्धा इज अ स्टेज, एक स्टेज जहाँ पे तुम्हें एनलाइटमेंट मिल जाता है. सो अभी गौतम बुद्धा के पहले भी बहुत बुद्धा थे, बट उनका कोई सॉलिड प्रूफ नहीं है, और गौतम बुद्धा का बहुत सारा सॉलिड प्रूफ है, इसलिए हम गौतम बुद्धा के बारे में ज़्यादा जानते हैं. ये जो चीज़ है आँख, ये चारों साइड में, चारों साइड मतलब बुद्धा की आँख तुम्हें देख रहे हैं. और जो लाइन दिख रहे हैं ये 13 circles है. 13 circles मीन्स वो लाइफ के स्टेज हैं. व्हेन यू क्रॉस दैट 13 circle तुम्हें एनलाइटमेंट मिल जाता है. तो ये चीज़ था. मानी बिन में हो, मानी बिन में हो.
Finally done with the shoot at Swayambhu. Next we'll go to Dakshin Kali. Look at the condition of my bike. She needs a good bath now. अब उसका नाम दक्षिण काली इसलिए बिकॉज वो काठमांडू के दक्षिण साइड है और काली का मंदिर है वो, तो अब ऐसा है कि एवरी सैटरडे वहाँ पे बलि चढ़ती है और बलि में बफेलो, गोट और मुर्गी, ये तीन चीज़ अलाउड है। एंड टुडे इज सैटरडे सो वी आर गोइंग टू दक्षिण काली नाउ। आई वोंट बोर यू बाय शोइंग दिस स्ट्रीट, अभी डायरेक्ट दक्षिण काली ले चलता हूँ। आई जस्ट पार्क माई बाइक ओवर हियर, लुक एट मी, फुल धूल धूल हो गया। So this is the temple. So this is Dakshin Kali Mandir and I'll show you something. यहाँ पे it says it's Ganga. I don't think, because यहाँ से एक flow है, so I'm not sure this is Ganga or not, because I've never seen Ganga flowing in Nepal or flowing from Nepal. So done with another location, that is Dakshin Kali Mandir. I didn't shoot much inside because ek to andar photography allowed tha nahi. I didn't get the bali shot because ek to wo cheez si sahi nahi hai mere hisab se. But thi kisi ki shraddha hai yaar. Main isme kuch comment nahi karna chahta. I requested the guy who was doing the bali thing to allow me to shoot, but mana kar diya. Aur main usko force bhi nahi kiya because inke bhi kuch rules and regulation hai. जो कि जिसके अगेंस्ट में जाना चाहता नहीं, बट कुछ और अच्छे से शॉट मिले मुझे। सो डन विद दिस टेम्पल, अबे गो टू काठमांडू, आई रीड समथिंग, इग्नोर माई लुक एंड नाउ आई विल गो एंड गेट अ कुकरी। यहाँ पे नज़दीक में ही एक कुकरी मिलता है, दे गिव ओरिजिनल कुकरी, आई विल गो देयर एंड बाय, वहाँ जाकर शूट करता हूँ। एक्स गुरखा खू कुरी हाउस, कुकरी दिखाओ। कौन सा वाला सेट? यूज करने वाला सबसे आपका वाला यूज करने के लिए टिपिकल वन ये है ना, देखो ये वाला है। ये बोन काटने के लिए, बैम्बू काटने के लिए, बांस काटने, लकड़ी काटने के लिए। इसका ये एक्स का लेदर है, जो इसका कवर एक्स एक जंगल खुकरी बोलती है। गोरखा आर्मी, सिंगापुर पुलिस, उसे ये यूज करती है सर।
तो कुछ तो ये ब्लैक दोनों में डिफरेंस क्या, कुछ तो कार्बन कुछ स्टील कुछ तो था। ये वाला ब्लैक स्टील क्योंकि ये एवरीडे यूज करने के लिए ये वाला पॉलिश कर रहा है ना, ये पॉलिश करना पड़ेगा क्योंकि ये जंग आता है ना इसमें। okay, इसमें जंग लगे, इसमें जंग नहीं लगे, जंग नहीं लगा, वो फर्क है इसमें। ओके इतना ही। सो दिस इज अ कौन सा, देहरादूनी, देहरादूनी कुकरी बोलते हैं, देहरादूनी कुकरी। अदरवाइज वी कैन से फॉर दिस वन सेकंड वर्ल्ड वॉर, दिस वाज यूज्ड इन सेकंड वर्ल्ड वॉर। यस, सिमिलर लाइक दैट डिजाइन। दिस टू इज एवरीडे वर्किंग, दिस टू इज टू सैक्रिफाइंग, दिस वन इज गुड फॉर सोल्जर यूजिंग। ओके सो अगर मटन चिकन काटना है तो यू कैन यूज दिस। ठीक है, मेरी लाइट भी है। करो करो ऑफिस करो, ऑफिस करो। ओ यूज करने के लिए एकदम ठीक है ना, सही सही है। एकदम सही है, इसमें जंग नहीं लगे ना, जंग नहीं लगेगा। इसको नॉर्मल जो धार करते ना ऐसा वैसा उसे कर सकते हैं ना, वो सकने सकते सर। इसको धार लगाने के लिए एक और है, इसमें दो छोटा नाइफ भी मिलेगा, एक इधर है, ये तो छोटा नाइफ है, एक इसका और एक, हां और एक ये इसे ऐसा वाला जो मिलेगा। देखो ये फर्क फर्क है, एक छोटा नाइफ है, एक साफ करने के लिए ये शार्पनर है, ये शार्पनर से आप साफ करना पड़ेगा। ओके अदरवाइज यू कैन यूज इन द शार्पनिंग स्टोन आल्सो। हां शार्पनिंग स्टोन बेटर होगा। जंगल भजन में आपका सेफ्टी के लिए सिरुपाते बोलते है, एकदम फेमस है सर। बोन काटेगा सर वो, सो दो एक ही उसका एक ही मेटेरियल का है, उसके डिजाइन में फर्क पड़ेगा, एक लाइट है एक हैवी है ना। भाई एक चिकन चिकन काटी रोल, ओके सो दिस इज डे नंबर पता नहीं क्या कौन सा है, एंड आज का दिन एक्चुअली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज आई हैव टू एक्सटेंड माई परमिट। आई मीन मेरा 15 डेज का परमिट था और वो ऑलमोस्ट खत्म होने आया है, सो मुझे वो एक्सटेंड करना है। देयर आर फ्यू टेम्पल्स जहाँ मुझे विजिट करना है, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेस आई हैव टू विजिट इज कुमारी। कुमारी का सीन ऐसा है कि कुमारी इज अ लिविंग गॉडेस, सो सी यू देयर। माय बाइक इज इन रिजर्व तो पेट्रोल भी भरवाना है। वेल आई शो यू समथिंग, यू कैन सी ऑल दिस थिंग ओवर हियर। ये देख के मालूम पड़ता है कि 2015 का अर्थ पे कितना डेंजर था। यू सी ऑल दैट थिंग वहाँ पे, दे आर रीबिल्डिंग दैट बिल्डिंग, सो द डिपार्टमेंट ऑफ नेपाल आर्कियोलॉजी दे आर रीबिल्डिंग दिस एंटायर बिल्डिंग बाय द सपोर्ट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट। दिस बिल्डिंग यू सी ओवर इज कॉल्ड गद्दी बैठक। अब गद्दी बैठक मतलब द रॉयल सीट, आई मीन जहाँ पे जो किंग बैठते थे उसको गद्दी बैठक बोलते हैं, तो ये वो बिल्डिंग है। इट्स अ 20th सेंचुरी बिल्डिंग। अब सो पहले देर वर अराउंड 34 कोर्टयार्ड्स इन दिस 5 acre का प्लॉट, बट अभी देर ओनली 12। 1934 में भी एक अर्थक्वेक आया था जिसकी वजह से बाकी टूट गए, अभी सिर्फ 12 बचे हैं। देयर इज दिस ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड मियामोटो रिलीफ। सो वो लोग क्या कर रहे हैं, दे आर रीबिल्डिंग दिस एंटायर बिल्डिंग with the help of US government actually. So previously the Malar dynasty used to rule this kingdom, and they ruled from 13th to 19th century. So itna saal unhone rule kiya hai, and this is a building where the kings used to welcome foreign guests, ambassadors. To jaise ki you might have seen in movies ki jab koi bada vyapari ek kingdom mein aata hai to raja welcome karta hai. You might have seen Joza Akbar. This is Kumari House, and it was built in 757 AD by King Jayaprakash Mala. So this place is called Kumari Ghar. You can see ek tour deta hu main. So aisa hai ki this is the place where the present Kumari she stays over here. Abhi I mean this is the building. दिस इज द बिल्डिंग वेर शी करेंटली स्टेज। तो अभी ऐसा है कि उनको देखना अलाउड है बट शाम को 4 बजे। अभी आई एम नॉट श्योर कि शाम को 4 बजे मैं आऊँगा कि नहीं आऊँगा, बट आई ट्राई कमिंग।
अब ऐसा है कि तो अब इसकी स्टोरी ऐसा है कि कुमारी ये है कंसेप्ट क्या है। तो एक्चुअली काठमांडू वैली को माला डायनेस्टी जो है वो रूल करते थे। मैं एक बार बैठ जाता हूँ। हाँ, तो द माला डायनेस्टी यूज टू रूल काठमांडू वैली। तो अब ऐसा है कि द माला डायनेस्टी वेयर फ्रॉम अ प्लेस कॉल्ड वैशाली इन बिहार, और दे यूज टू वर्शिप अ गॉड कॉल्ड तुलजा भवानी। अब तुलजा भवानी को महाराष्ट्र में भी मानते हैं। वेल, आई एम फ्रॉम मुंबई, सो आई एम फ्रॉम पनवेल एक्चुअली। तो मेरे घर से कुछ दूर पे, एक मिनट, हाँ, सो आई एम फ्रॉम पनवेल, सो आई नो कि मेरे घर से कुछ दूर पे एक तुलजा भवानी का मंदिर भी है। तो एक बार जो किंग थे उनसे कुछ तो गलती हो गया तुलजा भवानी देवी को लेके। सो उसके बाद किंग ने उनको मनाने की बहुत कोशिश की, और बट वो मानी नहीं। और एक टाइम बाद जब वो मानी तो उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारे घर में फिर से आऊँगी, बट एक बच्ची के रूप में। तो अब वो जो बच्ची है वो कुमारी है। तो हर 10-12 साल में वो चेंज होती, जब तक उसका फर्स्ट मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टार्ट नहीं होता। जैसे वो साइकिल स्टार्ट हो गया वो देवी नहीं रहती। तो कहते कि जो कुमारी है वो तुलजा भवानी की रूप है। हाँ, तो जो करंट कुमारी है वो उनका ऐसा है कि हर 10-12 साल में कुमारी जो है वो जब एक बच्ची पैदा होती है तो उसके जब वो 2 या 3 साल के बीच में होती है तो उस कुमारी को चूज़ किया जाता है। एक कम्युनिटी है, उस कम्युनिटी से ही वो कुमारी चूज़ की जाती है। तो ऐसा है कि अब उस कुमारी को ज़मीन पे चलना तक अलाउड नहीं है। मतलब जब वो उसको कहीं जाना भी है तो उसको उठा के ले जाएंगे, तो वैसा रूल है। तो बट अभी जो कुमारी है उनको शायद से इंटरनेट यूज़ करना सिखाया गया है, अब वो स्कूल भी जा सकती है। पहले जो कुमारी थी उनको स्कूल जाने में अलाउड नहीं था। तो ऐसा कुछ मैंने सुना, मैंने ऐसा पढ़ा है और सुना है, तो ऐसा था। तो ये जो बिल्डिंग है यहाँ पे करंट कुमारी अभी है, पर शाम को 4 बजे उनको देखना अलाउड है, अभी नहीं। सो यू कैन सी दिस प्लेस, यहाँ पर भी भूकंप का इफेक्ट हुआ था। तो जितने भी रॉड लगे हुए हैं और यहाँ पे उसको लोहे से सपोर्ट दिया गया है, जितना भी ये रॉड दिया है इस बिल्डिंग को सपोर्ट करने के लिए दिया है। पूरे नेपाल में जितना भी यू सी, मतलब जितना भी ऐसा एंट्री पे डिज़ाइन बनाए, ये सब लकड़ी का है और ये हैंड क्राफ्टेड है। बिकॉज ये सेंचुरीज पुराना और उस वक्त मशीन का कल्चर नहीं था। तो यू कैन सी दिस, ये पूरा लकड़ी है। तो ये घर के सेंटर में एक मंदिर भी है विच इज कॉल्ड एज मंडला। मंडला मतलब एक हाइटेड जो स्टोरेज होता है उसको मंडला बोलते हैं। तो ये मंडला है। दिस इज टेकिंग फोटोग्राफ्स ऑफ कुमारी स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड। दिस ऑलमोस्ट 5:30 नाउ। दोपहर के 1 बजे इस पेपर के चक्कर में पड़ा हूँ, बट फाइनली काम हो गया। बहुत घुमाया मुझे। सी आई विल नेवर रिकमेंड समवन टू एक्सटेंड देयर बंसार। इट्स बेटर तुम 10-20 दिन एक्स्ट्रा लेके आओ, सो दैट अगर मूड चेंज हुआ तो यू कैन मैनेज इन दैट। बड़े चक्कर मत पड़ना, बहुत घुमाते। मतलब इंडियन गवर्नमेंट ऑफिस में भी इतना भी घुमाता नहीं है। इंडिया के लिए बहुत प्यार आ रहा है मेरे पास। एनी वेज, बर्थडे वेस्ट हो गया, लेकिन आई गिव इट ट्रीट टू माई सेल्फ। भूख लगी है। वन चिकन जिंगर बॉक्स। टुडे इज माई लास्ट डे इन काठमांडू। पूरा काठमांडू एक्सप्लोर कर लिया। अभी देयर इज ओनली वन प्लेस रिमेनिंग कॉल्ड पाटन, जो कि मैं आज जा रहा हूँ। नाउ द थिंग इज कल मेरा बर्थडे था, और एज अ फ्रेंड हो गया कॉल्ड जॉन, उसको मैं 2016 में गोवा मिला था फॉर अ शूट। सो पता चला कि ही इज फ्रॉम नेपाल इटसेल्फ। तो हम लोग कल मिले, कल बहुत मज़े किए, एंड अभी ही इज कमिंग टू पिक मी अप, एंड वहाँ से विल गो टू पाटन। तो ही इज जॉन। जॉन भाई हाय बोलो। व्हाट्स अप? ही इज जॉन। आई मैट इवन गो एक्चुअली, कल इंट्रोड्यूस नहीं करा पाया। तो अभी वी आर गोइंग टू पाटन, राइट? यस, पाटन। वी आर गोइंग टू पाटन। पाटन इज द एक्चुअली द ओल्डेस्ट सिटी ऑफ नेपाल, राइट? इट्स द ओल्डेस्ट सिटी ऑफ नेपाल। तो चलो लेट्स गो। इट्स अ किंगडम ऑल्सो। इट्स अ किंगडम। यस, पाटन, भक्तपुर, ललितपुर, काठमांडू, देयर इज अ फोर किंगडम हियर, फोर किंगडम्स।
पाटन दरबार स्क्वायर। ये कृष्णा वाला ही है? ये भी अच्छा टूट गया भाई। आपको टिकट टिकट भी कैसी है यहाँ पर? यहाँ पे नहीं, अंदर अंदर जाने के लिए। तो उतना खास नहीं लगा मेरे को। अंदर आ रहा? हाँ, वो इतना खास फिर नहीं आता मेरे को। बाहर का लेना है ना? हाँ, जहाँ भी लेना लोकेशन पकड़ लो अपना, वहाँ पे बैठते हैं आराम से। मैं कॉफ़ी ला के दूँगा, आराम से बैठे कॉफ़ी पीना। ऊपर से अच्छा है वैसे भी। हम ऊपर आ रहे अभी, वहाँ पे रहिए था। हरी क्या? हरी शंकरा टेम्पल। अरे अच्छा खासा थोड़ी है पूरा। कितना मजबूत है इसकी इमेजिन यार। 2008 का फोटो ही 2008 में बनाया था? नहीं, फोटो खींचा था। ओके, खींचा बोलो। 2008 में 15 में डिस्ट्रॉय हो गया ना। ये जो विंडो है ना, इसको नेपाली में टिकीजा बोलते हैं। टिकीजा ये नेवारी वर्ड है। ये कम्युनिटी है नेपाल की, वेरी ओल्ड कम्युनिटी। हम जो कि इसको टिकीजा बोलते हैं, वैसे हम लोग बोलते हैं ना इसको विंडो। इंग्लिश वर्ड है विंडो, या फिर क्या बोलते हैं हिंदी में, क्या बोलते हैं इसको? खिड़की। खिड़की, हाँ, खिड़की टाइप का वर्ड है। बट इसको कॉस्ट मिलियंस नाउ। एंड यू नो, ये जो एरिया में इसी के नाम से फेमस है, ये लोग ये विंडोज बनाते हैं यहाँ पे। अभी बनाएंगे तो मिलियंस लेंगे वो आपका बना के देने का ही। अरे ये तो होगा ऑलमोस्ट 200-300, 400-500 बनाना होगा आराम से। हाँ, बहुत। तो उसको पूरा लिया जापान ने। जापान का पूरा लोगो भी देखो वहाँ पे ना, वो फ्लैग भी है, पूरा बनाएगा। यूएस से बढ़िया बना के देगा। अरे यही तो देखा था मैं फोटो में, कितना अच्छा शॉट था। जन्माष्टमी में जब आते हो ना, यू कांट इवन स्टैंड हियर, इतना भीड़ होता है। आदमी पैर रखने नहीं होता है। अच्छा, किसी जन्माष्टमी जैसे हम लोग इंडिया में आते ना, हाँ, यहाँ भी इतना भीड़ होता है, पूरा काठमांडू के लोग आ जाते हैं। पूरा कामसूत्र में भयंकर फेमस था। हमें हनुमानडो का भी तो है ना, हाँ, पूरा स्टैचू है अभी जून ना, हाँ, मतलब पूरा एकदम पूरा कामसूत्र का ड्रिल है उसके अंदर पूरा। ओके, तो ये हनुमान है, ये नरसिम्हा। सो ये एक दिस इज अ कृष्णा टेम्पल। वहाँ पर एक और टेम्पल है जो कि अर्थवेक्स से पूरा खराब हो गया। यू कैन सी ऑल दोज कंस्ट्रक्शन वर्क गोइंग ओवर देयर। सब अर्थवेक्स से खराब हुआ है। एंड द रिस्टोरेशन ऑफ ऑल दोज टेम्पल इज टेकन बाय जापान गवर्नमेंट। जापान गवर्नमेंट पूरा वो सब संभाल रही है। एंड आई एम शूटिंग अ टाइम लैप्स ओवर हियर। Yes, we are done with the time lapse. Almost 15-20 second का time lapse बन गया है, which is sufficient. अभी कहाँ जाएंगे हम लोग? अभी घर पे।